अगर आप खांसी से परेशान हो गए हैं या आपके अपनों को खांसी है और आप तुरंत इसका समाधान चाहते हैं तो आपको काली मिर्च का सेवन करना चाहिए, ब्लैक पेपर आपको इस्तेमाल करना चाहिए। साथियों, काली मिर्च में होता है पिपरिन, और पिपरिन सूखी खांसी में और गीली खांसी में बड़ा अच्छा काम करता है, दोनों ही कंडीशन में। पिपरिन जो होता है वो कफ रिफ्लक्स को कम करता है और गले में आई हुई सूजन को भी कम करता है। तो अब से जब भी आपको खांसी चले तो आप सिर्फ एक काली मिर्च का इस्तेमाल करिए, इसे चूसिए कुछ समय तक, कुछ ही सेकंड्स में आप पाएंगे आपकी खांसी कम हो गई है। इस नुस्खे को बच्चों में इस्तेमाल ना करें, अगर आप करते हैं तो किसी कुशल चिकित्सक के परामर्श जरूर लें। धन्यवाद।